तो भाई गाइस, तो मैंने आपको जैसे ही बोला था कि हमें मिलने वाला है बलो मछली। जिस दिन मिलेगा उस दिन बता देंगे गाइस। तो ये बहुत बड़ी मछली है, देखो 5-6 किलो कतला मछली भर जाएगी, ये बलो मछली भर जाएगी गाइस। ये देखिए बहुत कूद रहा है गाइस। ये देखो गाइस, कम से कम 5-6 किलो तो भर जाएगा गाइस। ये देखो आपके सामने ये देखो गाइस, तो हमें मिला है आज बल्लो मछली। तो देखो अभी ऊपर आने में बहुत ये करेगा गाइस, हमें तकलीफ देगा। अभी ये पूरा भिगा दिया हमको।